हे गाइस, वेलकम बैक माय न्यू ब्लॉग। और यहाँ पर है दोपहर का टाइम। दोपहर के बज रहे हैं 3 और ये यहाँ पर एक्टिंग कर रहे थे सोने की। ये गुस्से में मेरी बात चल रही थी। अलका से, मेरी बहन की लड़की से, मेरी बिटिया रानी से मेरी बात हो रही थी। तो मेरे को ज़रा देर हो गई और ये गुस्सा हो रहा था कि मेरे को मोबाइल देना, ज़्यादा देर बात मत करना, इनका कोचिंग का टाइम हो रहा है। तो ये है ना, जब तक मैं छत पर बात कर रही थी मैंने सोचा धूप में ही जाके बात कर लेती हूँ, थोड़ी धूप भी ताप लूँगी। तो मैं वहाँ पर छत पर चली गई तो ये एक्टिंग कर रहे थे आंख बंद करके। मैं कह रही थी लो कान्हा मोबाइल चला लो। तो ये सोया था थोड़ी देर, फिर मैंने क्या करा, मैं यहाँ पर गेट पे ऐसे छुप गई और इसको देखा करी। तो ये है ना, धीरे से आँख खोल के देखता कि मम्मी चली गई तो आँख खोल लूँ। और मैं यहाँ पर खड़ी खड़ी बहुत देर से हंस रही थी। ये मेरी ऐसी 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 बेटी है। तो चलिए गाइस, मिलते हैं आप लोगों से थोड़ी देर में। आप लोग कंटिन्यू बने रहिए ब्लॉग में। ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। हाँ, है गाइस, यहाँ पर हो गया है रात का टाइम और यहाँ पर बच्चा पार्टी की और मेरी कोई चीज की लगी है क्या, शरत शरत लगी है हमारी। 1 मिनट 2 मिनट रुकिए। हाँ गाइस, तो यहाँ पर हम लोग क्या कह रहे थे, तन्नू किस चीज की शर्त लगी हुई है अपनी, बताओगे? किसकी नाम बताओ। ये हम लोग बनाने वाले हैं तनिष्वर में। तो आप लोग बताना कि अच्छा किसने बनाया, मैंने या तनिष ने। तो यहाँ पर अनमोल गया हुआ है सामान लेने के लिए, तो आज तो नहीं बन पाएगी। आप लोगों को देखते हैं कौन से ब्लॉग में देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पर हम लोगों ने चैलेंज लिया है। तन्नू बोल रहा है कि मैं अच्छी बनाता है। चैलेंज पक्का डन। देखिए गाइस, कौन अच्छी बनाता है, आप लोग कमेंट में बताइएगा जरूर। तो यहाँ पर अनमोल गया हुआ है दूध का पाउच लेने और थोड़ा सा वही सामान लेने के लिए। और रोटी तो बन गई है मेरी, मेरे को सब्जी बस बनाना बाकी है। और इसका ढक्कन निकाल के रखा है तो फिट ही नहीं करा है इनने। अब ये आएंगे तो इनसे फिट कराऊंगी। और मेरे को यहाँ फुंसी हो गई, उस दिन यहाँ हो गई थी, आज यहाँ पर ठीक भी हो गई है, हल्की सी रह गई है। और यहाँ पर मैं बना रही थी शॉर्ट्स वीडियो। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने आईलाइनर लगाया हुआ है। और यहाँ पर ये देखिए, मेरे को एक छोटी सी गठान हो गई थी, उसका ऑपरेशन हुआ था। बहुत टाइम हो गया पर निशान दिखता है ब्लॉक में। निशान तो नहीं गया है ठीक से, ये वाला थोड़ा और ऐसा, एक तो पहले ही दुबली हूँ तो और डाउन दिखता है, उसके कारण मेरा ये फेस थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है। इधर का ठीक लगता है, ये अच्छा नहीं लगता है, निशान कट के कारण और दबा हुआ दिखता है। एक तो पहले ही दुबली हूँ तो ऐसा ठीक है, ऐसी हूँ मैं जैसी हूँ सामने हूँ। तो चलिए गाइस, मिलते हैं आप लोगों से थोड़ी देर में सब्जी बनाकर। कंटिन्यू ब्लॉग में बने रहिए। ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं थोड़ी देर से। मेरा बिल्कुल भी मूड नहीं हो रहा था ब्लॉग बनाने का, बिल्कुल भी मेरे को अच्छा नहीं लग रहा था, मेरा मूड ठीक नहीं था। 4-5 दिन मैंने ब्लॉग ही नहीं डाले हैं, 4 दिन 5 दिन, ये भी नहीं ध्यान है। मूड थोड़ा सा ठीक नहीं था और ऊपर से कपड़े वगैरह लाई हूँ तो सब सोफे पे पड़े हुए हैं। ये देखिए, बिस्तर भी ऐसे ही पड़े हुए हैं। ठंड में कितना भी समेटो, कपड़े कपड़े दिखेंगे घर में अब तो ठंड के दिनों में। तो यहाँ पर बस ब्लॉग नहीं बना पा रही थी, मूड नहीं ठीक था, तो आज ब्लॉग डाला है। कल से कंटिन्यू ब्लॉग आएंगे, कोशिश करते हैं ब्लॉग डालने की। तो चलिए, यहाँ पर क्या करें, टाइम ही नहीं दे पा रही थी, मूड ही नहीं हो रहा था। टाइम तो बहुत था मेरे पास पर मेरा मूड बिल्कुल भी ठीक नहीं था। तो बस इसी कारण से मैं ब्लॉग नहीं बना पा रही थी और ना ब्लॉग आ रहे थे। अब थोड़ा सा अपने आप को संभाला है, हिम्मत रखी है, अब ब्लॉग बना। इतनी जोर से दौड़ के गया है और बाहर बच्चों की आवाज़ आ रही थी। पता क्या हुआ? हाँ, है ना, वो क्या सामने मेहमान आए हुए हैं ना, मेरे को लगा मैं जाता हूँ। सामने वालों के यहाँ मेहमान आए हुए हैं, वो बच्चों की आवाज़ है। और तनिष को लगा कि अनमोल का कोई बच्चों से झगड़ा हो गया। तनिष इतनी स्पीड से गया, मैं भी किचन से भागती भागती आई। और ये देखिए, यहाँ पर शॉर्ट्स वीडियो बना रही थी, एक में गाने पे पोछे वाला, आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। शॉर्ट्स वीडियो में जाएँ, मिलेगा देखने के लिए, पोछे के ऊपर मैंने बनाया है। तो चलिए, यहाँ पर मिलते हैं आप लोगों से थोड़ी देर में। खाना नहीं लेट हुआ, बस सब्जी बनाना है तो फटाफट से बनाते हैं गाइस, फिर मिलते हैं आप लोगों से। तो यहाँ पर हमारा हो गया है खाना और ये देखिए हमारे अनमोली जी यहाँ पर मोबाइल रख के और यहाँ पर खाना चल रहा था। और यहाँ पर ये देखिए, जेठालाल देख रहे थे।
हाँ, हम लोग खाना खाते जा रहे थे और जेठालाल देख रहे थे। और यहाँ पर मैं सुबह के लिए सब्जी रेडी कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं तोड़ रही हूँ बल्लर, ये देखिए, सुबह की तैयारी में लगी हुई हूँ। तो सुबह फटाफट से सब्जी बन जाएगी, नहीं तो सुबह से कैसे तोड़ेंगे। रात में सब तोड़ ताड़ के रख लो, सुबह फटाफट से बस बघार दूंगी। ये क्या होता है? तोड़ ताड़ के लैंग्वेज है हमारी ऐसी, इसमें क्या है, क्या बोलना चाहिए, तोड़ के सब रेडी करके रख लेना चाहिए, ऐसा। पर अपनी लैंग्वेज वैसे ही अच्छी लगती है, तोड़ ताड़ के। जो आदत रहती है वो बोलते हैं अपन। क्या रेडी करके रख लेते हैं, तोड़ के रख लेते हैं। तनिष भैया क्या कर रहे हैं? बच्चों को भी सारा दिन हो जाता है, सुबह से स्कूल, सवेरे ये स्कूल जाते हैं, स्कूल से आते आधे घंटे बाद कोचिंग चले जाते हैं। और अभी तो इन दोनों की कोचिंग इतनी लेट छुट्टी हो रही, शाम को अंधेरा होने लगता जब बच्चे घर आते हैं, 6 बजे घर आते हैं। आधे घंटे के लिए दोपहर में घर आते हैं, समझ लो स्कूल से आए, आधे घंटे में खाना खाए, मुँह हाथ धोए, कपड़े वगैरह चेंज करे, जब तक 3 बज जाती है। कोचिंग चले गए, कोचिंग से 6 बजे आए, सारा दिन ख़त्म, शाम के 6 बजे अंधेरा हो जाता। ऐसा लगता है कि जल्दी बुला लूँ, पर क्या करें, पढ़ाई ज़रूरी है बच्चों की। तो चलिए गाइस, आज का ब्लॉग यहीं पर करेंगे एंड, मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये क्या है? अरे तो मार दो ना।